15 अप्रैल से तत्काल टिकट बुकिंग प्रक्रिया में महत्वपूर्ण बदलाव करने जा रहा है, जिससे यात्रियों को अंतिम समय की परेशानी से बचाया जा सके। यात्रियों को रेलवे के द्वारा जारी किए गए नए नियमों को जरूर समझना चाहिए। तो चलिए आपको बताते हैं कि ये नए नियम क्या हैं, जिससे यात्रियों को यात्रा करने में किसी भी तरीके की समस्या का सामना ना करना पड़े। आपको नए नियम बताते हैं। देखिए, रेलवे के अनुसार एसी क्लास की तत्काल टिकटों की बुकिंग जो पहले सुबह 10 बजे से शुरू होती थी, अब 11 बजे शुरू होगी। इसके अलावा स्लीपर और प्रीमियम तत्काल टिकटों के समय में भी बदलाव कर दिया गया है रेलवे की तरफ से। ये योजना उन यात्रियों के लिए